हेलो गाइस, दिस इज़ माय न्यू ट्राइबर RXT सेकेंड मॉडल। मैंने आज ही लिया है ये गाड़ी, आज ही डिलीवरी लेकर आया हूँ रेनॉल्ट की। गाड़ी बहुत अच्छी कंडीशन में। मैं स्टार्टिंग में पहले बहुत कंफ्यूज था कि ब्लू कलर लूँ या वाइट कलर लूँ, बट वाइट कलर लेने में ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। अगर आप इसको रीसेल के लिए भी सोचते हैं बाद में, तो इसकी सेलिंग अच्छी मिलेगी वाइट कलर का। और इवन एक्चुअली ये वाइट कलर थोड़ा सा डिफरेंस है अदर गाड़ी के वाइट कलर और इस गाड़ी के वाइट कलर में।